असली मसालों का असली स्वाद अब बनेगा और भी बेहतरीन। प्रेजेंटिंग निराली नेचुरल मसाला ग्राइंडर, डबल हैमर मोड। इसमें आप ग्राइंड कर सकते हैं मिर्च, हल्दी, धनिया, जीरा और हर तारे के मसाले बिल्कुल नेचुरल तरीके से। इसकी स्पेशल ग्राइंडिंग टेक्नोलॉजी से मसाले गर्म नहीं होते, जिससे सारे न्यूट्रिएंट्स और अरोमा रहते हैं। रिजल्ट एकदम फाइन हाई क्वालिटी पाउडर जो हर रेसिपी का टेस्ट एलिवेट करे। स्पाइस बिजनेसेस के लिए फ्रेशनेस और एफिशिएंसी का बेस्ट कॉम्बिनेशन।